Hello students, today's topic is nutritional problem. Okay, so this is the question which I have seen in your papers in almost in 5 marks. Okay, so today we will going to cover this question. So let's start. So what is nutritional problem? So those are the health diseases, health problem that occur because of the insufficiency of food. To that we called as nutritional problem. Okay, so from nutritional point of view, the Indian South society is a dual society consisting of small group of well fed and very large group of undernourished people. Okay, so जो अगर हम nutritional problem के point of view से देखें तो हमारी जो Indian society है वो उसके large part है ना, उसका जो large group है वो undernourished लोग हैं. ठीक है, in India the people are affected with malnutrition and this is found to be one of the greatest health problem facing our communities today. So because of the food insufficiency jo malnutrition ho raha hai wo abhi India ka greatest health problem hai. Okay, it is reported that 60-70% of young children today have nutritional deficiencies. Okay, so 60-70% kitne hain jo nutritional problem hai India mein wo hai. The surveys conducted by National Institution of Nutrition at Hyderabad showed that 10 homes in rural areas consume diet with low calories. Okay, so this is the study which has been done in Hyderabad, that about 10 homes in Hyderabad shows that they eat low calorie food. Okay, not just because they want to lose their weight or something else, because they are suffering from poverty. Okay, they are malnutrition, that's why. So now we will discuss the nutritional problems one by one. Okay, so first is protein energy malnutrition. Okay, so PEM ko bolte hain protein energy malnutrition. So insufficiency of food, that so-called food gap appears to be a chief cause of PEM. okay, so यहाँ पर जो food gap word है वो use किया गया है, जो food की insufficiency होती है. okay, उसको और उससे होने वाला disease को हम क्या बोलते हैं, PEM, which is protein energy malnutrition, which is a major health problem particularly in first year of life. okay, so our first year of life, that means the first year of the baby is very important for their growth, both in development of their whole. okay, so in that period of time jo protein energy malnutrition hai wo hone ka bahut zyada chances hota hai. The great majority of cases of PEM nearly 80% are mild and moderate cases. okay, so PEM ke jo cases hai wo total 80% ki tarah majority ke roop mein dekha jata hai, aur usme se zyada tar mild hote hain aur moderate hote hain. The incidence of severe cases is 1-2% in preschool age of children. okay, so जो preschooler age होते हैं, that means around 3-4 उनका जो age होता है उसको हम preschooler बोलते हैं, तो उनमें सबसे ज़्यादा cases मिलती है, severity मिलती है PEM की. The problem exists in all the states of nutritional marasmus is more frequent than kwashiorkor. okay, सो जो न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम है मरासमस एंड कोशिकर है वो दोनों ऑलमोस्ट एक ही मात्रा में एक ही तरह देखा जाता है, बट उसमें से जो कोशिकर की जो जो प्रॉब्लम होती है वो ज़्यादा देखने को मिलती है कंपेयर टू मरासमस. ओके, सो नेक्स्ट इज न्यूट्रिशनल एनीमिया. सो एनीमिया इज़ अ कॉमन वर्ड विच वी हैव सीन इन ऑलमोस्ट एवरी वुमेन. ओके, स्पेशली वो लोग जो प्रेग्नेंट होते हैं या नर्सिंग मदर होती है, उनमें अगर फूड की आयरन की इनसफिशेंसी हो तो उससे न्यूट्रिशन एनीमिया उनको हो सकता है. सो इंडिया हैज़ प्रोबेबली द हाईएस्ट प्रेवलेंस ऑफ न्यूट्रिशनल एनीमिया इन वुमेन एंड द चिल्ड्रन. अबाउट 1/2 ऑफ नॉन प्रेग्नेंट वुमेन एंड यंग चिल्ड्रन आर एस्टिमेटेड टू सफ़र फ्रॉम एनीमिया. ओके, सो जो हाईएस्ट प्रेवलेंस होता है यानी कि जिनको सबसे ज़्यादा चांसेस होता है न्यूट्रिशन एनीमिया का, वो है वुमेन एंड चिल्ड्रंस. ओके, एंड स्पेशली जो नॉन प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं उनमें ये चीज़
थोड़ा हम कम देख सकते हैं, बट एज कम्पेयर टू अगर हम देखा जाए अगर प्रेगनेंट मदर होंगी तो उनमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। प्लस जो यंग चिल्ड्रन होते हैं उनमें भी 60-80% ऑफ प्रेगनेंट वुमेन आर एनीमिक एंड 19% ऑफ आर मटर्नल डेथ आर एट्रीब्यूटेड टू एनीमिया। ओके, सो यहाँ पे रीज़न बताया है कि जो एंड मटर्नल डेथ्स मोस्ट ऑफ होते हैं इंडिया में वो एनीमिया के वजह से होते हैं। ओके, नाउ अकॉर्डिंग टू NFHS, सो NFHS क्या है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। ओके, सो अकॉर्डिंग टू नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 3 जो ऐसा रिपोर्ट किया गया है कि 57.9% वुमेन आर एनीमिक, ओके, एंड विच इज़ 54.6% आर अर्बन एंड 59% ऑफ रूरल। ओके, जिसमें से 54.6% होते हैं जो वो अर्बन के होते हैं एंड 59 होते हैं वो रूरल एरिया के होते हैं। द सर्वे शोज दैट इंसिडेंस ऑफ एनीमिया इज चिल्ड्रेन एज्ड 6 to 35 months इन 79.2%। ओके, उसमें से जो अनीमिया होता है चिल्ड्रेन में वो मोस्टली इन मंथ्स में देखने को मिलता है, 6 to 35 months में। ओके, एंड अर्बन एरिया में और रूरल एरिया में इनका जो परसेंटेज है वो अराउंड 10 के आसपास होता है, ठीक है, यानी कि 72.7% होता है अर्बन एरिया में और 81.2% होता है इन रूरल एरिया। ओके, यानी कि सिर्फ 10 का ही डिफरेंस होता है, यानी कि दोनों जो रूरल एरिया और अर्बन एरिया है वो दोनों ही एनीमिया का शिकार होने में बहुत ज़्यादा प्रेवलेंस होते हैं। ओके, मोस्ट ऑफ फ्रीक्वेंट कॉजेज ऑफ एनीमिया इन इज आयरन डिफिशेंसी, लेस फ्रीक्वेंट फॉलेट एंड बिटवीन एंड वाइटामिन B12 डिफिशेंसी। ओके, सो जो एनीमिया का जो चांसेस होता है वो बहुत ज़्यादा होने का चांसेस होता है, इसीलिए उसमें जो आयरन की टैबलेट्स, फॉलेट या वाइटामिन B12 के जो डिजीज़ डिफिशेंसी होता है उन सब के वजह से आयरन की जो फ्रिक्वेंसी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ओके, नाउ नेक्स्ट इज लो बर्थ वेट। ओके, सो दिस इज़ द मेजर पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम इन मेनी डेवलपिंग कंट्रीज़। ओके, सो जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज़ है उसमें से मोस्ट ऑफ जो कंट्रीज़ है वो इसको सफ़र कर रहे हैं लो बर्थ वेट को। ओके, अबाउट 28% ऑफ बेबीज़ आर बॉर्न इन अ लो वेट। ओके, यानी कि लेस देन 2.5 kg हो तो उनको हम लो बर्थ वेट में गिनती करते हैं उनकी, एज़ कम्पेयर टू अबाउट 4% इज़ इन सम डेवलप्ड कंट्रीज एंड मेटरनल माल न्यूट्रिशन एनीमिया आर मेनली रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस कंडीशन। ओके, सो जो लो बर्थ वेट है उसका उस वो किस किस वजह से हो सकता है, तो मेटरनल अगर माल न्यूट्रिशन हो, ओके, तो तब हो सकता है, या फिर कोई जो हेरार्कियल डिजीज़ होगा, ठीक है, यानी कि हमारा जो हेरिडेटरी डिजीज़ होता है उसके वजह से भी हो सकता है। नेक्स्ट इज ज़ीरोप्थैल्मिया। ओके, सो ज़ीरोप्थैल्मिया क्या होता है, कॉमन वर्ड में उसको हम टोटल ब्लाइंडनेस बोलते हैं। ओके, सो इंडिया में जो न्यूट्रिशनल डिफिशेंसी ऑफ वाइटामिन है उसके वजह से ज़ीरोप्थैल्मिया हो सकता है। ओके, स्पेशली केराटोमेलेसिया बोलते हैं जिसके वजह से ज़ीरोप्थैल्मिया होता है, हैज़ बीन द मेजर कॉज ऑफ न्यूट्रिशनल ब्लाइंडनेस इन चिल्ड्रेन। ओके, जो केराटोमेलेसिया है उसके वजह से न्यूट्रिशनल ब्लाइंडनेस देखने को मिलता है बच्चों में, चिल्ड्रंस में, एंड यूजुअली बिटवीन 1 to 3 years ऑफ एज। विद इंक्रीज मोर्टालिटी, मॉर्बिडिटी एंड एंड रेस्पिरेटरी विद द गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन। ओके, सो जो ज़ीरोप्थैल्मिया है उसके वजह से जो मॉर्टेलिटी रेट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, मॉर्बिडिटी रेट भी, एंड रेस्पिरेटरी एंड गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन है उसकी जो होने का जो चांसेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ओके, नेक्स्ट इज आयोडीन डिफिशेंसी डिसऑर्डर्स। ओके, जिसको हम बोलते हैं IDD जो होता है गोइटर की वजह से। ओके, गोइटर यानी कि जो आयोडीन है उसकी डेफिशिएंसी से होता है। ओके, सो इट हैव बीन नोन टू बी हाईली एंडेमिक इन सब हिमालयन रीजन। ओके, जो सब हिमालयन रीजन है उसमें सबसे ज़्यादा IDD देखने को मिलता है। रीअसेसमेंट ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ प्रॉब्लम बाय इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च शोड दैट प्रॉब्लम इज नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू द गोइटर बेल्ट। ओके, तो इसका जो प्रॉब्लम है यानी कि IDD है उसकी वजह से सिर्फ गोइटर ही नहीं होता, और भी बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ होता है। ओके, एज thought earlier but it extremely prevalent in the other part of India as well. It has been found that out of 324 districts surveyed in 28 states,
all UTs and 263 districts are endemic. That is where the prevalence of IDD is more than 10%. Okay, so more than 28 states, 324 districts में देखा गया है कि जो IDD के जो problems होता है वो देखने को मिलता है इंडिया में. ओके, एंड मोर देन 10% ऑफ जो पीपल है वो इस एंडेमिक डिजीज़ के वजह से उनको सर्वाइव सफ़र करना होता है, पड़ता है. इट इज़ ऑल एस्टिमेटेड दैट मोर देन 71 million पीपल आर सफरिंग फ्रॉम गोइटर एंड अदर IDD. ओके, सो देखा गया इंडिया में सर्वे करने के बाद में ऐसा पता चला है कि जो 71 million पीपल है वो गोइटर के वजह से सफ़र कर रहे हैं, जो कि है आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर. ओके, सो दिस वाज आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर IDD. नेक्स्ट इज अदर प्रॉब्लम्स आर द न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स ऑफ इम्पॉर्टेंस आर लेथरिज्म्स. ओके, सो लेथरिज्म क्या होता है? एक ट्रॉपिकल डिजीज़ है जो कि कुछ जंगल जैसा एरिया है. ओके, सो वहाँ पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, स्पेशली साउथ एशिया में. ओके, सो जो लेथरेसिया है वो क्या है? एक कंडीशन है, एक डिजीज़ प्रॉब्लम है जहाँ पे पेशेंट में ट्रेमर देखने को मिलता है, मसल वीकनेस होती है, पैराप्लेजिया होता है. ओके, एंड स्पेशली ये चीज़ इन साउथ ऑफ एशिया देखने को मिलता है. ओके, नौ दूसरा क्या है? एंडेमिक फ्लोरेसिस. ओके, सो एंडेमिक फ्लोरेसिस भी देखने को मिलता है जो कि आता है न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स में. ओके, सो अदर फ्यू प्रॉब्लम्स ऑफ न्यूट्रिशन आर रिलेटेड टू एडल्ट्रेशन ऑफ फूड स्टफ्स एंड ऑल. ओके, जो फूड में केमिकल्स या उसको मिक्स करके रखा जाता है. ओके, तो उसकी वजह से भी हो सकता है. बट ये जो मेन फाइव जो हेल्थ प्रॉब्लम्स है वो सबसे ज़्यादा वो आप लिख सकते हैं अगर ऐसा कोई क्वेश्चन होता है, न्यूट्रिशनल एनीमिया हो तो. ओके, सो थैंक यू.